एक तो हम इन सुसाइड करने वालों से बहुत दुखी हैं। क्यों किया तुमने सुसाइड? प्रभु ये क्रेडिट कार्ड का लोन नहीं भर पाया, जिस कारण इसने सुसाइड कर ली। वाह वाह, अद्भुत। कितना लोन था तुम्हारा? जी 80,000 का लोन था। गर्लफ्रेंड के लिए iPhone 17 लिया था। पहनता फटी चड्डी है और गिफ्ट करता है iPhone 17। जी, इसको खोलते तेल में तला जाए। बट दिस इज माई वे ऑफ एक्सप्रेसिंग माई लव विद हर। व्हाट्स रॉन्ग विद दैट गाइज? प्रभु का कहना है सुसाइड करके तुमने विधि का विधान बदल दिया। गाइज तो एक काम करिए ना। हाँ, क्या काम करें बताओ? मुझे पुनः जीवित कर दो। इधर आओ बेटा, इधर आओ। हाँ। जीवित क्या तुम्हारी गर्लफ्रेंड के शरीर में कर दें? तुम्हारे शरीर को आग में फूंक दिया गया है, बेवकूफ। क्या जुल्म है।